अस्सलाम वालेकुम। टुडे आई प्रेजेंट द टॉपिक ऑफ कफ कि कफ होती क्या है हमारे पास। ओके तो कफ जो है, कफ इज़ अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म ऑफ आवर बॉडी विच हेल्प्स लंग्स टू एक्सहेल एयर एंड प्रोटेक्ट द लंग फ्रॉम डस्ट एंड फॉरेन पार्टिकल्स। बेसिकली कुछ लोग समझते हैं कि कफ हमारे लिए अच्छी नहीं होती, तो आप लोग ये मैकेनिज्म जो है अपने दिमाग से निकाल दें कि कफ जो है एक हमारे पास प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छी होती है, हमें ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। किस चीज़ से? अगर हमारे लंग्स के अंदर कोई भी फॉरेन सब्सटेंस, डस्ट या कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारी बॉडी के लिए, हमारे लंग्स के लिए अच्छी नहीं है, तो कफ क्या करती है, उसको एक्सहेल आउट करती है। और अगर कोई हवा वगैरह या कोई एयर कोई फंस जाए तो उसको भी जो है वो हमारी बॉडी से एक्सहेल आउट करेगी। तो ये जो है हमारे पास होता है कफ। ठीक है, अब हमारे पास कफ की टाइप्स होती हैं, ड्राई है, वेट है, वूपिंग कफ्स है। ठीक है, ड्राई में क्या होगा, इसमें जो है बेसिकली जैसे हम कहते हैं कि बलगम आ रहा है, ठीक है, तो वो बलगम जो है बेसिकली हमारे पास म्यूकस होता है। तो ड्राई में जो है वो हमारे पास बलगम नहीं आएगा, सिर्फ खुश्क खांसी होती है। वेट में प्रोडक्टिव और फेलिकम कहते हैं उसको। तो वेट में क्या होगा, म्यूकस की प्रोडक्शन आएगी, लाइक जैसे खांसी के साथ साथ जो है वो हमारे पास थूक भी आएगा। ठीक है, जिसको हम कहते हैं कि बलगम आ रहा है, थूक भी आएगा, बलगम भी आता है, साथ में खांसी भी होती है। वूपिंग कफ का मतलब ये कि अक्सर आपने देखा होगा कि रात को जो है हमें बहुत ज़्यादा जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सेसिव जो है वो कफ होना शुरू हो जाती है, सांस भी बंद होता है, तो वो जो हमारे पास टाइप होती है वो वूपिंग कफ होगी। देन अदर जो है हमारे पास एक एक्यूट कफ होती है और क्रॉनिक होती है। एक्यूट का मतलब ये है कि ये लेस दैन 4 या लेस दैन 8 वीक्स तक होगी, मतलब ज़्यादा अरसे तक अगर कोई चीज़ होती है तो वो हमारे पास क्रॉनिक होगी। अगर एक्यूट में होगा मतलब कम अरसे तक, कुछ वीक्स में होगी, 1 वीक 2 वीक। अगर 8 वीक से कम है हमारे पास तो वो एक्यूट है। क्रॉनिक जो है वो 8 वीक से अबव होगी। ठीक है, अब मैकेनिज़्म ये है कि ये मैंने पूरा लिखा हुआ है। ठीक है, मतलब इसमें लिखा हुआ ये है हमारे पास कि जैसे ही हमने कोई चीज़ खाई है, हमारी बॉडी में कोई फॉरेन सब्सटेंस, डस्ट वगैरह अगर कोई इंटर हो गया है हमारी बॉडी में, तो वो लंग्स तक पहुंच जाएगा। लंग्स में जो है वो बेसिकली हमारे पास ना म्यूकस होता है। म्यूकस करता क्या है, म्यूकस बेसिकली हमारे पास एक सेक्रेशन होती है जो हमारी बॉडी में या लंग्स को प्रोटेक्ट करती है किसी भी फॉरेन पार्टिकल से या डस्ट वगैरह से। तो म्यूकस जो है वो इसको कैप्चर कर लेगा, पकड़ लेगा। दैन फिर जो हमारे पास जो है वो कफ रिसेप्टर्स होते हैं जो लंग्स में भी होते हैं, टंग में होते हैं, और टंग के नीचे जो एक लाइनिंग होती है वहाँ पर भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो वो जो है ब्रेन को मैसेज भेजेंगे। फिर क्या होगा, लंग्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो उसमें से हवा वगैरह कोई भी डस्ट पार्टिकल जो है वो कफ के ज़रिए, एक प्रेशर साउंड के ज़रिए जो है वो बाहर निकल जाएगी। तो बेसिकली इसका मैकेनिज़्म और पैथोफिजियोलॉजी ही होती है कफ की। अब हमारे पास जो है मोस्टली घर में ऐसा होता है कि हम जो है, आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो है हम क्या कहते हैं ओटीसी मेडिसिन यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता किस चीज़ के लिए, ड्राई कफ़ के लिए या फिर प्रोडक्टिव कफ़ के लिए। तो आपने ये याद रखना है जब भी आप यूज़ करें घर वगैरह में कुछ भी, तो ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ़ में हमारे पास जो है हाइड्रोलिन का सिरप आता है। देखा होगा आप लोगों ने घर में। तो हाइड्रोलिन का जो हमारे पास एक्टिव होता है वो हमारे पास होता है अमाइनोफाइलिन। हाइड्रोलिन सिर्फ ड्राई कफ़ में यूज़ होगा। ड्राई कफ़ मैंने एक्सप्लेन किया है, ड्राई कफ़ क्या होती है हमारे पास। उसमें क्या होगा कि म्यूकस की प्रोडक्शन नहीं होगी, सिर्फ हमारे पास खुश्क खांसी होगी। उसमें जो है आप हाइड्रोलिन यूज़ कर सकते हैं। देन हमारे पास जो है वेट, गीली और जो म्यूकस की प्रोडक्टिव कफ होगी, मतलब जिसमें थूक आएगा, बलगम आएगा, तो उसमें जो है हमारे पास सिर्फ एक ही मतलब सिरप आता है या ड्रग यूज़ होती है जो हमारे पास गुआफिनेसिन होती है। ये एक ही है, इसका जो ब्रांड नेम है वो हमारे पास म्यूसिनिक्स के नाम से हम इसको, इसमें टैबलेट्स भी आती हैं, एक्सटेंडेड रिलीज टैबलेट्स भी आती हैं, और कफ भी हम यूज़ करते हैं। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब माई चैनल। अल्लाह हाफिज़।